देखिए, तेज धूप और गर्मी की वजह से सूखा पड़ जाता है और नदी तालाब का पानी सूख जाता है, जिसकी वजह से ये दो नन्ही मछलियाँ बिन पानी के तड़पने लगते हैं, जिसे ये दो चिड़िया देख रहे होते हैं और उन्हें दया आ जाती है और वो दोनों उसे उठाकर दूर नदी में छोड़ देते हैं, जिससे मछली की जान बच जाती है। सच में इंसानियत हर जीव में होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब